बहुत से माता पिता सोचते हैं कि मौसम बदल रहा है इसलिए बच्चा बार बार बीमार हो रहा है। लेकिन सच यह है कि बार बार सर्दी खांसी कभी भी सामान्य नहीं होती। जब बच्चा जल्दी जल्दी इन्फेक्शन पकड़ता है तो इसका मतलब यह है कि उसका बॉडी शील्ड उतनी तेजी से काम नहीं कर रहा है, यानी कि इम्यूनिटी अच्छी नहीं है। कभी कभी ये सेम इन्फेक्शन पूरी तरह से ठीक हुए बिना ही दोबारा सिर उठा लेता है। पेरेंट्स को लगता है फिर से हो गया, पर वो पूरा ठीक हुआ ही नहीं था। ठंडा पानी, गीले कपड़े, कम पानी पीना, लेट नाइट सोना, ये सब छोटी छोटी गलतियां इम्यूनिटी को डिस्टर्ब कर देती हैं। बार बार सर्दी खांसी का मतलब दिक्कत दवाई काम नहीं कर रही है, ऐसा नहीं है। हर पेशेंट ये सोचते हैं ना कि दवाई कुछ ऐसी हो जाए कि आज के बाद कभी भी बीमार ना हो, ऐसा हम कोई कोई दवाई लेते रहें और हम कभी भी बीमार ना हो, ऐसा। लेकिन अगर बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है तो इम्यूनिटी अच्छी नहीं है, ठीक है। और इम्यूनिटी अच्छे खान पान से इंप्रूव की जा सकती है। तो छोटी छोटी गलतियां जो अपन कर देते हैं वो ना करें, ठीक है। बॉडी की प्रोटेक्शन सिस्टम को एक समझने की जरूरत है। इसलिए जब भी कोई भी इलनेस एपिसोड रिपीट हो तो डॉक्टर से राय लेकर के आप होम्योपैथिक इलाज करें। इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाती है। खान पान का ध्यान आपको रखना है और प्रॉपर क्लोथिंग प्रोटेक्शन आपने रखनी है बच्चे की, जिससे कि बच्चा बार बार बीमार ना हो।